अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम आमिर है और आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाला हूं एक ऐसी एप्लीकेशन जिसको यूज़ करके आप एक अच्छी क्वालिटी में रिंगटोन्स को डाउनलोड कर सकते हैं और इसके अलावा आप एचडी क्वालिटी में वॉलपेपर्स को डाउनलोड कर सकते हैं। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं ये कौन सी एप्लीकेशन है, इसको हम कैसे यूज़ करके एचडी वॉलपेपर्स एंड रिंगटोन्स को डाउनलोड कर सकें, तो आपने इस वीडियो के साथ बने रहना है। तो आप जो वीडियो देख पा रहे हैं, आपने सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करना है, उसके बाद आपको नीचे सब्सक्राइब का बटन मिलता है जिसके ऊपर आपने क्लिक कर देना है। इसी के साथ आपको एक बेल का बटन मिलता है, आपने इस पर क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर देना है। उसके बाद नीचे आपको कमेंट करने का ऑप्शन दिया गया है, तो आपने यहाँ पे क्लिक करके एक अच्छा सा मनपसंद यहाँ पे कमेंट कर देना है। उसके बाद दोस्तों आप बात करते हैं ये कौन सी एप्लीकेशन है, इसको आप कैसे यूज़ करके फुल एचडी क्वालिटी में वॉलपेपर्स और रिंगटोन्स को डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैं इसे एक एप्लीकेशन का यूज़ करने वाला हूँ, तो आपको इस एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ पे जाके आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इस एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद यहाँ पे अगर कुछ भी अलाउ करने के लिए कहेगा तो आपने अलाउ कर देना है। उसके बाद ही आपको इस तरीके का होम पेज मिल जाएगा। अगर यहाँ पे कोई ऐड भी मिल जाए तो आपने ऐड को कैंसिल कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ढेर सारी रिंगटोन्स मिल जाती हैं। तो दोस्तों यहाँ पे अगर प्ले करके सुनना चाहें तो आप जिस भी रिंगटोन को सुनना चाहते हैं आपने उसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे रिंगटोन प्ले हो जाएगी, तो आप इस तरीके से यहाँ पे रिंगटोन को प्ले करके सुन सकते हैं। तो दोस्तों आप बात करते हैं कि अगर आप वो रिंगटोन लगाना चाहते हैं अपने मोबाइल फ़ोन में तो वो कैसे आप लगा सकते हैं। आपने जो भी रिंगटोन सेलेक्ट करनी है उसके ऊपर आपने क्लिक करना है। जब यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ढेर सारे ऑप्शन दिए गए हैं। अगर आप मैसेज टोन में लगाना चाहें तो मैसेज टोन में लगा सकते हैं। अगर आप रिंगटोन लगाना चाहते हैं अपने मोबाइल फ़ोन पे तो आपने सबसे पहले बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद आप इस रिंगटोन को अपने नंबर पे ऊपर या फिर अपने मोबाइल फ़ोन में ऐड कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ से मैं बैक आता हूँ, तो बैक आने के बाद यहाँ पे आपको ढेर सारी और भी रिंगटोन्स मिलती हैं, जो भी आपको अच्छी लगती है आप उसको लगा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको साथ में एक क्वेश्चन मिलता है वॉलपेपर, तो आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। जब यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ढेर सारे एचडी क्वालिटी में वॉलपेपर्स मिल जाएंगे। दोस्तों आपने इसी तरह से जो भी वॉलपेपर डाउनलोड करना है आपने उस वॉलपेपर के ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद नीचे आपको ढेर सारे ऑप्शन मिलते हैं जिनके ऊपर आप क्लिक करके वॉलपेपर को डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप वो डायरेक्ट लगाना चाहें तो डायरेक्ट लगा सकते हैं। तो आप इस तरीके से यहाँ पे रिंगटोन्स को भी डाउनलोड करके यहाँ पे अपने मोबाइल फ़ोन में ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा आप वॉलपेपर्स को भी डाउनलोड कर सकते हैं।